सबको पता है कि एक फाइटर जेट में पायलट इमरजेंसी के समय सीट ही जैक्सन करके अपनी जान को बचा सकता है, लेकिन एक मिलिट्री हेलीकॉप्टर में पायलट के बचने के लिए ऐसी कोई सुविधा क्यों नहीं दी जाती है। चलिए जानते हैं दोस्तों। इमरजेंसी के समय फाइटर जेट के पायलट के पास चंद सेकंड का समय होता है जिसमें वो लिवर को खींचकर अपनी सीट को प्लेन से बाहर फेंक सकता है, लेकिन तभी किया जाता है जब प्लेन के क्रैश होने की स्थिति सामने हो, क्योंकि बिना किसी कारण लिवर खींचने पर सीट को वापस लगाने में करोड़ों रुपए खर्च हो जाएंगे। लेकिन एक हेलीकॉप्टर में ऐसा कोई सिस्टम क्यों नहीं होता? तो दोस्तों, क्रैश होते हैं, हेलीकॉप्टर में सीट बाहर फेंकी जाएगी तो हेलीकॉप्टर के पंखों, लेकिन अब के एडवांस हेलीकॉप्टर के पंखों में जाकर लड़ सकता है, लेकिन अब के एडवांस हेलीकॉप्टर में सीट किया जा सकेगा, क्योंकि पायलट के एक बटन दबाने पर हेलीकॉप्टर के पंख अलग